इजराइल सरकार हमें अपने देश की नागरिकता दे दे, हमें अपनी सेना में भर्ती कराए, हम इजराइल के साथ मिलके कदम से कदम मिलके उस साथ युद्ध लड़ना चाहते हैं, इन इस्लामिक जिहादियों को नेस्तनाबूद करके दुनिया से खत्म करना चाहते हैं। क्या आप सभी इजराइल जाना चाहते हो? ऊंची आवाज में बताइए, क्या जाना चाहते हो? हमारे साथ मौजूद है ललित फौजी जी, जो कि कर्मयोगी के नाम से भी जाने जाते हैं, उनके साथ देखिए कि कितनी भारी संख्या में जो लोग हैं। हमारा सिर्फ एक ही आज जो फिलिस्तीनी गाजा है, जो ये इस्लामिक जिहादी हैं, इन्होंने जो मानवता के ऊपर ये शर्मसार जो हमला किया है, ऐसे जिहादियों के लिए आज पूरे विश्व को एक साथ खड़ा नहीं हो जाना चाहिए। करीब एक हजार आदमी, हमारे पूरे 1000 आदमी इजराइल जाने के लिए तैयार हैं। इजराइल की नागरिकता यदि हमें मिल जाए तो हम उसकी सेना में भर्ती होकर बराबर युद्ध लड़ेंगे। मेरा नाम सूबेदार ललित कुमार है, जो कि मैं भूतपूर्व सैनिक हूं। सारे युद्ध के जो युद्ध कला है सब मुझे आती है। आज मुझे मेरे ऊपर ट्रेनिंग का पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है। इजराइल के लिए मैं एक ऐसा व्यक्ति मिलूंगा जो पहले से ही युद्ध कला को जानता हूं। यदि मुझे आज ही नागरिकता मिल जाए तो मैं यहीं से अभी मैं इजराइल चला जाऊंगा। तो मुझे इसीलिए इजराइल पसंद है कि इजराइल इस्लामिक जिहादियों का खात्मा करेगा, और मेरा भी सपना है इस्लामिक जिहादियों का खात्मा करना। ऐसे लोग जो आज भारत में रह के उन लोगों का समर्थन कर रहे हैं, मानवता के विरुद्ध आतताइयों का समर्थन करता है, चाहे वो भारत में रहता हो चाहे किसी भी राज्य में रहता हो, भारत सरकार को तुरंत ऐसे व्यक्ति के लिए मृत्युदंड का प्रावधान बनाना चाहिए। Bro, what are you talking about, man? You have 6 billion idol worshippers who makes God angry every second of their life. Indian, Chinese, Japanese, Tibet, Nepal, Thailand. So many. India alone is 500 million. China is 2 billion. So many. 2 billion Christians, which are idol worshippers. Between Chinese, Indian, Hindus, Buddhist, and Christian, at least 6.5 billion people are idol worshippers that, according to the Torah, do not have the right to live. Idol worshipper goy, it's death penalty. Not only Jews, even a goy who bow down to an idol, who believe in JC, deserve death penalty.